ये देखिए, ये है एक वाईफाई स्मार्ट डोर लॉक कंट्रोलर, जिसको यूज़ करके हम इसके थ्रू अपने एक किसी भी इलेक्ट्रॉनिक लॉक को ऐप से और रिमोट से खोल सकते हैं। अभी हम ऐप से इसको मैंने पेयर किया है, ऐप से मैं खोलूँगा तो ये देखिए इस तरह से लाइट जलेगी, दैट मीन्स वो खुल गया। अभी हम इसमें रिमोट पेयर करते हैं। रिमोट पेयरिंग बहुत इजी है। आपको क्या करना है, ये 3 डॉट्स मेन्यू में जाना है। यहाँ पे आपको रिमोट्स का एक ऑप्शन दिखेगा, इस रिमोट्स पे क्लिक करना है। फिर ऐड RF रिमोट, LED ब्लिंक होगी, रिमोट का एक बटन दबाया, रिमोट 1 आ गया। सिमिलरली दूसरा रिमोट पेयर करने के लिए फिर से LED ब्लिंक हुई, बटन दबाया, रिमोट आ गया। तो इस तरह से आपको अपने रिमोट्स पेयर करने हैं इस वाईफाई कंट्रोलर में। फिर उसके बाद आप देखिए दोनों रिमोट से खोल पाएंगे। इस तरह आप कितने भी रिमोट इसमें ऐड कर सकते हैं।